हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये बैटरी वाला गाड़ी है, एथर। इस स्कूटी एथर है, बैटरी वाला गाड़ी है। ये पीछे वाला टायर पूरा खराब हो गया। चलिए इसमें न्यू टायर कैसे फिट होता है ये चीज़ बताते हैं। पहले ये 19 नंबर नट खोलेंगे 4 मुंह ग्रीन से। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे, बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। अब एक नट खुल गया है। अब एक्सल को निकालेंगे। एक्सल निकल चुका है। चक्के को बिल्कुल आसानी से निकालेंगे। ये बुश है, बुश बुश निकल चुका है। ये डिस्क पैड भी निकल चुका है। अब इसका जो बेल्ट है बिल्कुल आसानी से निकल गया है। चलिए इसका ब्रेक करेंगे। फ्रंट वाला ब्रेक टूट गया। चलिए अब दूसरा तरफ का ब्रेक तोड़ेंगे बिल्कुल आसानी से। ब्रेक टूट गया है। लीवर से टायर को खोलेंगे बिल्कुल आसानी से, धीरे धीरे करके। धीरे धीरे करके खोलेंगे। बिल्कुल आसानी से खुल जाता है। खुल गया है। लीवर को फंसा के धीरे धीरे करके ठोकेंगे, धीरे धीरे करके ठोकेंगे। बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। टायर निकल गया है। सीएट कंपनी का न्यू टायर है। टायर का साइज है 110 70 12। चलिए न्यू टायर को फिट करते हैं। जब भी फिट करेंगे एरो को देखते हैं। ये एरो है सीधा उल्टा। चलिए अब टायर को फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। नीचे वाला टायर बैठ गया। अब ऊपर वाला लीवर से बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। बिल्कुल आसानी से धीरे धीरे करके बैठाएंगे लीवर से। बस थोड़ा सा और है, टायर बैठ गया। चलिए अब इसमें हवा डालते हैं। इसमें 35 पॉइंट प्रेशर डाले हैं। चलिए टायर को फिट करते हैं। पहले इसका फन बेल्ट को बैठाएंगे। बिल्कुल आसानी से फन बेल्ट बैठ गया। इसका बूस है, इसको भी लगा लेंगे। बूस लग गया है। इसका जो डिश है, डिश को भी बैठा लेंगे। अब एक्सल को लगा इधर। अब एक्सल को लगाएंगे। धीरे धीरे हैमर से ठोकेंगे। बिल्कुल आसानी से चठो। बस छोड़ दे। टायर अच्छे से बैठ गया। अब ये 19 नंबर नट है, इसको कसेंगे। अभी चरमुखी रिंच है 19 नंबर का, इससे कसेंगे मेन नट धीरे धीरे करके। पूरा टाइट करेंगे हुमच के। फाइनल टाइट हो गया है। बैटरी वाला गाड़ी का न्यू टायर अच्छे से फिट हो गया है। अब बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।